जब तक आटा सेट होता है ना उतनी देर तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। ये मैंने चिकन मंगाया था, उसमें से ना बोनलेस मैंने चिकन कुछ निकाल लिया था। अब इसका कीमा बनाते हैं। दो मैंने मीडियम साइज के प्याज लिए हैं और इसको छोटा छोटा चॉप किया है। अब इसको सोते करते हैं। दो मैंने छोटे साइज़ के टमाटर लिए हैं, ये डाल के इसको थोड़ा सा पकाते हैं। ये ग्रीन मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट, इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। यह कुछ मसाले, काली मिर्च, खुश्क धनिया, हल्दी, मिर्चें, ज़ीरा, इसकी अच्छे से बुनाई करते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डालते हैं। मसाला अच्छे से भून लिया है और अब ऐड करते हैं इसमें कीमा। ये थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और इसको ज़रा दम पे रखते हैं कि अच्छे से पक जाए। हम इसको उतार के रखते हैं ठंडा होने के लिए। फिर ठंडा होता है तो और दूसरा काम करते हैं।